क्या आप जानते हैं कि हर रात सिर्फ 1 गिलास हल्दी वाला दूध आपकी सेहत को चमत्कारी रूप से बदल सकता है। आयुर्वेद की इस अमृत औषधि के फायदे जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। हल्दी वाला दूध यानी टर्मरिक मिल्क, जिसे गोल्डन मिल्क भी कहा जाता है, सदियों से आयुर्वेद में प्रयोग होता आ रहा है। हल्दी की गर्म तासीर और दूध की पौष्टिकता मिलकर इसे बनाते हैं एक शक्तिशाली हेल्थ टॉनिक। तो आइए जानते हैं रोजाना हल्दी वाला दूध पीने से होते हैं कौन कौन से अद्भुत फायदे। सबसे पहला फायदा, इम्यूनिटी बूस्टर। हल्दी में मौजूद करक्यूमिन शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और संक्रमण से बचाता है। दूसरा फायदा, सर्दी खांसी से राहत। गले में खराश हो या जुकाम, हल्दी वाला दूध सर्दी खांसी के लिए बहुत ही रामबाण इलाज है। तीसरा है बेहतर नींद। जी हाँ, हल्दी वाला दूध रात को सोने से पहले पीने से मस्तिष्क शांत होता है और नींद काफी गहरी आती है। चौथा फायदा, जोड़ों के दर्द में काफी राहत देता है। ये नेचुरल पेन किलर है, सूजन और दर्द दोनों में काफी लाभदायक होता है। पांचवा फायदा, त्वचा को निखार देता है। अंदर से डिटॉक्स कर त्वचा को बनाता है ग्लोइंग और पिंपल्स फ्री, यानी कि सारे पिंपल्स हटा देता है। अब जानते हैं इसको कैसे बनाया जाए। इसको बनाना बेहद ही आसान है। 1 गिलास गर्म दूध में डालिए आधा चम्मच हल्दी, चाहे तो स्वाद के लिए शहद भी मिला सकते हैं, लेकिन एक बात ध्यान रखें, हल्दी हमेशा ओरिजिनल होनी चाहिए। एक बात का ध्यान रखना है, अगर आप गर्भवती हैं या एलर्जी की समस्या है तो सेवन करने से पहले डॉक्टर से परामर्श अवश्य ले लें। तो आज ही हल्दी वाला दूध अपनी दिनचर्या में शामिल करें और शरीर को दें एक प्राकृतिक सुरक्षा कवच। तो अगर आप वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और हेल्दी रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।